change right leg straight on your right side. Open your arms, shoulder level. Inhale, exhale. First lengthen कीजिएगा अपनी body को, upper body को lengthen कीजिए. Flex the foot. Good. Lengthen, lengthen, lengthen. Then feel this is enough for me. Then just okay. Drop the right hand down. Same. Elbow inside. Left arm straight over the head. Head. Just stay. Palm facing down. One. Prithi. Two. Three. इनकी कमर के अपना घुटना लगा दो. You just push your knee towards her lower back. Yes. Push कर दो थोड़ा सा. अब यहीं से just try the next step. Try to drop your right elbow. Maintain the same position. If not, block. If not, elbow the thigh. Good. Head do not be hang. Your ear and the bicep just try to gather. This is an easy way to just how you can be measure and correct yourself. And relax everyone. Inhale, come back, exhale, relax. Turn on the right side, touch your right foot and flex your right foot. जाइए जितना आप आसानी से कर पाए. भूमि आप स्ट्रैप ले लीजिए. You take the strap. Yes. One, both hands. Try to catch your right toe. One, belly in, shoulder align. Left hand, a little move ahead. लेफ्ट हैंड को थोड़ा सा और आगे की तरफ मूव करने की कोशिश करो. थ्री फोर ड्यूरिंग बिकॉज दिस प्रैक्टिस इज इंपैक्ट. आपका हैमस्ट्रिंग इंपैक्ट आएगा, अनदर योर शोल्डर एंड योर स्पाइनल ट्विस्ट, बट बेसिकली हैमस्ट्रिंग पर आपका जाएगा. यहाँ यू फाइंड एनी कंप्रेशन अंडर द नी, तो वहां पर यू कैन बी लिटिल बिट बैंड योर नी. यूजली वी लॉक द नी. ओके वापस आ जाओ. ये आपके ना फिर एक स्पेशल क्लास लेंगे. आ जाओ आप वापिस आ जाओ. क्या वो मशगूल हो गए थे, ध्यान में चले गए थे. ये तो हो रहा है. यस ग्रेट. नो दिस इज नाउ वी आर जस्ट डूइंग लाइक अ मिक्स रूटीन जस्ट लाइक द ओपनिंग. विल वी हैव अ स्पेशल क्लास ऑन ओनली ऑन द हिप रूटीन. सो ओके फिर से आ जाइए बधा कोणासना के अंदर बटरफ्लाई में. सो दिस टाइम फिंगर लॉक फ्रॉम बिहाइंड. इनहेल एंड एक्सहेल दैट बैंड फॉरवर्ड. जाइए सामने की तरफ. बैली इन बैली इन. अपनी सुंदर सी टबी को भूमि जी अंदर की तरफ रखिए. बड़ी मेहनत से बनाइए. फोर फाइव एंड सिक्स. आ जाओ वापस रिटर्न. अब ये मत करो सर मेरी तो टमी के पीछे पड़ गई. कम बैक. आ जाइए वापस आइए. गुड. बैंड योर लेग्स अगेन. रिलैक्स. ओके सो कम इन द म्याओ म्याओ पोज फ्रॉम हियर. एवरीवन जस्ट रोल. इनहेल. Push your hip out, shoulder away. Exhale, squeeze, suck your belly. Inhale, push your hip out, shoulder away. Exhale, squeeze, suck your belly. Very good. And then come in the downward facing dog. Everyone, legs, arms and spine straight. But in downward dog, a little few things need to be focused. You press your inner heel guys. Apni inner heel ko press kijiye. And hip, try to be pushed out. Hip ko bahar ki taraf. Your anterior, tilt your back tip. Belly in and spine straight. Lengthen the spine. Good. Again, come back in the cat pose. And from cat pose, you have to become in the upward dog. Push your hip down. But remember, heel जो है आपके उसे अंदर की तरफ. Means कहने का मतलब you have to be roll the legs inside. Means your internal rotation. Chest push front, shoulder push back. Chest सामने, shoulder पीछे, and chin up. One more time.
कम इन द डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, फिर से डाउनवर्ड फेसिंग डॉग पर आ जाए। Beautiful. And one more time, come in the upward dog. Drop your knee down. Push your hip down. Just push front and shoulder को squeeze मत कीजिएगा मेरी तरह. No. Press the palm. अपने हाथों की शक्ति का use कीजिए. Press the palm and then lift first. Number one step. Number two, push your chest and then give an opening in your shoulder. Expand कीजिए. Good. And again, come in the cat pose and from cat pose just stand on the knee. Knee पर आ जाइए सभी. Place your hands on your back. दोनों हाथ आपकी back पर. Careful. थोड़ा gentle back की तरफ. First opening दीजिए. Give the opening in your shoulder and chest. Hip just सामने की तरफ. Push the hip like the front side. Now combine with the back. Inhale, spine को lift कीजिए, lengthen कीजिए, and exhale. Very gently bend back, shoulder away from the ear, and draw head just. Neck should be straight. Neck को सीधा रखिए. Breath. 1, 2, गर्दन को लटकाए मत. 3, 4, 5. Inhale, come back. Exhale, relax. Some students maybe they are doing first time. आपको ना neck को ऐसे लटकाना नहीं है हमको इस तरीके से. That's why say shoulder away, ताकि आपकी neck को space मिले, look at the space. तो यहाँ पर आप neck को ऐसे रखिए instead of hanging the neck. ठीक है. और during practice अगर आपको लगे कि you are not able to hold for a long time, कभी होता है teacher crazy type like me कि वो they are giving the very long holding, 10 count, 20 count, and you sorry I am not able to hold my neck for 10 counts. So it's okay. You just try to hold for 2 count, 3 count. Relax one time and then try again. Good. आ जाइए वापस. Come on the sitting position. अब इसी प्रैक्टिस को थोड़ा सा रिपीट करेंगे विद अ डिफरेंट वे. Put your arms behind your knee. Inhale. Lift the spine, chest. And then try to lift your hip and push your knee front side. अगर आप कर पाए, if you are able to do, तो आप distance जो है दोनों हाथों के बीच में, और even you can become in an exactly camel pose. But if not, नहीं कर पा रहे, तो आप उसके हिसाब से भी maintain कर लीजिए. But give the opening in your shoulder. Shoulder में opening दीजिए. 1, 2, 3, 4, 5 and relax. Other ways. Inhale, come back. Exhale, sitting position. And come on the child position par aao. Yes, stretch your spine. Just stay. 1. Keep pushing your hip down. Spine should be straight. 3, 4, 5 and 6. Come in the downward facing dog once again. फिर से downward facing dog पर आ जाओ. Press your palm and palm को भी जब आप press करोगे, so you have to press the palm completely, no only heel of palm. Then you can be use the actual strength from your palm. And spine should be straight. You want to see the arching spine? Press your inner heel. Inner heel को press कीजिए. Let's try. Press your inner heel. जब आप press inner heel करोगे, so legs will be rotate inside naturally and your hamstring will be active. Beautiful. Head in between your arms. Good. Left leg draw out of your left arm. लेफ्ट लेग को, यस, लेफ्ट लेग के बाहर की तरफ ड्रॉप कीजिए. हियर ड्रॉप द राइट नी. अब राइट नी को ड्रॉप कीजिए. यस, डाउनवर्ड एंड देन राइट लेग ड्रॉप आउट ऑफ द राइट पाम एंड ड्रॉप द लेफ्ट नी.
एंड नाउ बोथ लेग्स जस्ट सिंपली कम इन द माला आसना, माला आसना में सभी आ जाए एंड ब्रिंग योर पाम टूगेदर अगेन. नमस्ते. अब यहां देखिए, देन अगेन वी आर मेकिंग द नमस्ते. सो प्रेस द पाम एंड गिव द ओपनिंग इन योर शोल्डर. हिप पुश डाउन, स्पाइन लिफ्ट अप, पुश योर नी बैक. गुड. ड्रॉप योर हैंड्स डाउन एंड देन कीप योर बोथ लेग स्ट्रेट. दोनों पैरों को सीधा कीजिए एंड होल्ड योर एंकल बैक. वाइडर लेग स्ट्रेच फोर्स. वन, फर्स्ट ट्राई लॉक द नी. नी को लॉक करने की कोशिश कीजिए. ओपन लेग्स मोर अ बिट, थोड़ा सा ओपन लेग्स ओपन कीजिए. यस, अ लिटिल ट्राई. फर्स्टली ट्राई लॉक द नी. आप नी को लॉक करने की कोशिश कीजिए. बट इफ यू फाइंड एनी कंप्रेशन, यू फाइंड वेरी मच स्टिफनेस, इन केस यू कैन लिटिल माइक्रो बेंड द नी. इसे आप देसी भाषा में बोलो तो थोड़ा सा नी को मोड़ सकते हैं. Good. Both hands hold your waist. दोनों हाथ आपके waist पर. Inhale, then come up. खड़े हो जाइए. वापस आ जाइए. Exhale, then relax. Relax कीजिए. Right hand up, everyone. Right hand ऊपर. Inhale. Yes. और ऊपर. थोड़ा सा और. Left shoulder down. And exhale, bend on the left. उबासियां मत मारे. Good. And do not move hip too much on the right. Just in between. उसे lock करके रखिए बीच में. One, palm facing down. Two, lengthen your left arm or left arm को पूरा lengthen कीजिए. Five, six, and then यहीं से you just try to take the left hand up too. And the finger lock is still maintain the same position. उसी पोजीशन को मेंटेन कीजिए एंड ट्राई टू ब्रेथ. जैसे ही आपने लेवल चेंज किया सो यू माइट फील दैट योर ब्रेथ स्टार्ट गेटिंग शॉर्टर. वापस नहीं होगा. वन, टू, फिंगर लॉक. थ्री एंड रिलैक्स. इनहेल, कम बैक, वापस आइए. एक्सहेल, सिंपली रिलैक्स. सेम, प्लेस योर हैंड्स अगेन ऑन द बैक. लिफ्ट द स्पाइन, ड्रॉप द शोल्डर. इनहेल, एक्सेल, वेरी जेंटली पुश बैक. थोड़ा थोड़ा करना है, ज्यादा नहीं करना. लॉक द नी, नी को लॉक कर, लॉक द नी. वन एंड ब्रेथ, इनहेलेशन एंड एक्सेलेशन. टू, थ्री, फोर एंड रिलैक्स. इनहेल, कम बैक. एक्सेल, बेंड फॉरवर्ड एवरीवन. सामने की तरफ बेंड फॉरवर्ड कीजिए. जाइए जाइए जाइए. शाबाश. डू यू ओपन द लेग्स मोर बेटा. लेग्स ओपन कर लो. वन एंड व्हेन यू कम इन द पोजीशन, यहां पर भी यू कैन लिटिल ट्राई. कोशिश करके देखो कि अवेयरनेस ऑन द इनर हील, एड़ी के अंदर के भाग को प्रेस कीजिए. वन, टू, थ्री, फोर एंड फाइव. ओके. इनहेल, कम बैक. एक्सहेल, रिलैक्स. So now we'll do another side. अब हम दूसरी तरफ चलेंगे. So this time your left hand up कीजिए. But remember that hip just try to be pushed front side. Inhale, right shoulder down. Exhale, bend on the right side, right की तरफ चलिए. One, two, three, four. Five, and now make a finger lock, both palm together. Finger lock bana lijiye and keep lengthening your arms, your spine towards the right side, right ki taraf. Hip ko aise mat nikalo, try to in between lock kijiye. Tedha medha mat hoiye. Four, five, and then relax. Inhale, come back. Exhale. Aap log ek बेसिक चीजें जो होती हैं, सिंपल सिंपल थिंग्स विच यू से, उसको भी सही तरीके से करते हैं, दिस इज रियली गिव अ वेरी गुड इफेक्ट. पुट योर हैंड्स ऑन द बैक अगेन. फिर से दोनों हाथ आपकी बैक पर. ओपन चेस्ट. इनहेल, ड्रॉप द शोल्डर डाउन. इनहेल एंड एक्सहेल. वन मोर टाइम बैक. स्पॉट के साथ कीजिएगा. यू नीड टू गिव द स्पॉट योर स्पाइन.
ट्राई टू कीप द लेग स्ट्रेट, लेग को सीधा रखिए। अगर आपने लेग को बेंड किया आई एम रिपीटिंग अगेन, सो आपके लोअर बैक पर ज्यादा पुश चला जाएगा। टू थ्री फोर एंड फाइव, गुड। इनहेल, कम बैक, फिंगर रोल बनाइए नीचे से, फिंगर रोल फ्रॉम बैक साइड एंड बैंड फॉरवर्ड वंस अगेन, फिर से बैंड फॉरवर्ड कीजिए। वन टू थ्री फोर फाइव एंड सिक्स, ओके। इनहेल, कम बैक एंड एक्सहेल, रिलैक्स, लेग्स क्लोज और पैर मिला लीजिए। बहुत फिट, आप मिलाकर करिए या थोड़ा सा डिस्टेंस दीजिए, क्लोज कर लीजिए, क्लोज। यस, बोथ आर्म्स अप, वेरी सिंपल ताड़ासन कंसेप्ट, फिंगर लॉक पाम फेसिंग अपसाइड। इनहेल, स्ट्रेच योर आर्म्स, थोड़ा सा टेक्निकल, हिप जस्ट पुश फ्रंट से हिप को सामने की तरफ, जस्ट हियर अगेन, बस आपको करना क्या है यहाँ पर, हिप पुश फ्रंट साइड, मींस यू नीड टू स्क्वीज द बट। सेकंड थिंग, बेली इन, पेट को थोड़ा अंदर की तरफ, बेली इन, सक द बेली, डजंट मीन यू हैव टू मेक योर बेली सो टाइट कि आपको बहुत बहुत टाइट करना है अपने, नो, जस्ट ओनली हल्के से कंट्रैक्शन करना है अंदर की तरफ। नाउ जस्ट प्रेस द इनर हील, इनर हील को प्रेस कीजिए गाइस, एडी के अंदर के भाग को प्रेस कीजिए एंड जस्ट Just activate your inner thigh को activate कीजिए, 1, 2, 3, 4 loose कर दीजिए, फिर से press कीजिए inner heel को, once again press the inner heel, 1, 2, 3, 4 फिर loose कर दीजिए। So you have to practice constantly, आप अपने regular practice में से implement कीजिएगा। अब यहीं से try to raise the heel, heel को उठाइए, raise the heel, heel shouldn't be go out, just heel try to be in. बाहर की तरफ नहीं जाएगी आपकी, वो अंदर की तरफ रखिए। वन अप, टू थोड़ा सा और अप, यू हैव द टारगेट टू टच द सीलिंग, फोर फाइव एंड सिक्स, इनहेल एक्सहेल देन रिलैक्स, बैंड योर लेफ्ट लेग, हग योर लेफ्ट, अपने अपने नी को किस कीजिए, आवाज में आनी चाहिए, टच द लेफ्ट नी, ये नहीं केवल करके छोड़ दिया उसको, बस पकड़ के रखते हैं, मींस यू हैव टू बी टच योर लेफ्ट नी बाय योर चिन, नोज और फोरहेड, उतना ज्यादा आपको जहां पर आप बैलेंस को मेंटेन कर पाओ, ठीक है। एंड सेम थिंग, राइट लेग शुड बी स्ट्रेट, ओके, रिलैक्स कीजिए, ट्राई अनदर साइड, स्पाइन को सीधा रखें, आई वाज जस्ट किडिंग, आप मेन है कि आपको सारी चीजें एडजस्ट करनी, वहीं पर आपको बैलेंस बना के रखना, सुबह टेंशन नहीं करना, टेंस भी करवाइए एंड देन रिलैक्स, आ जाइए वापस, यू कैन ईज अप, एक फ्लो करें हम छोटा सा सन सेलिब्रेशन का, वेल राउंड्स में कृष्णा, हाँ, सिक्स साइकिल वाला एक करेंगे एंड मेक इन द